दर्श प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। दर्श कोई आपको दिल से याद कर रहा है, कृपया जी प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। दर्श समवन इज़ कॉलिंग यू। दर्श जी प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है अदील और मैं लेकर आया हूँ दर्श नाम की रिंगटोन। दर्श आपको रिंगटोन कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप भी दर्श नाम की रिंगटोन की तरह अपने नाम का कोई भी किसी भी तरह का नाम का रिंगटोन बनवाना चाहते हैं तो मेरे चैनल FA9 रिंगटोन को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस वीडियो को लाइक और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी